हे दोस्तों, हम लोग एक गेमिंग कीबोर्ड बुक किए हैं। एक्चुअली हम लोग जो पीसी बिल्ड किए थे ना, पीसी बिल्ड आप लोग देखे हो, शायद नहीं देखे हो तो आई बटन में लिंक फ्लैश होगा, आप लोग जाके चेकआउट करो उसको, ये वीडियो कंप्लीट करके। तो उधर से हम लोग बुक किए थे गेमिंग कीबोर्ड एचपी का। अरे भाई, बहुत कम में आ गया वो, बहुत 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 सस्ते में। ये रहा हमारा गेमिंग कीबोर्ड, देखो एक बार देखो। ये पूरा मतलब कितने में आया है, कितना आया है, इसका वेट कितना है और इस दिखने में कैसा है, ये टोटल अनबॉक्सिंग करेंगे हम लोग। और अगर पूरा वीडियो देखोगे तो और एक चीज़ पता चलेगा, इसका प्राइस कितना आया है। स्किप मत करो, पूरा फीचर आपको नहीं पता चलेगा। तो फिर फर्स्ट ऑफ ऑल, ये डीसी 5 वोल्ट में चलेगा, ठीक है। और इसका यूएसबी टाइप है। 104 बटन है इसमें। और बटन का जो डिस्टेंस है, एक एक बटन का जैसे डिस्टेंस होता है ना, देखो ये वाला जो है, एक बटन से एक बटन जो होता है, एक से डिस्टेंस है 2 mm, ठीक है, 2.0 mm। और ये DC 5 वोल्ट में चलता है, मैं आपको बोल दिया। और ये बटन जो प्रेस है ना, बटन को जो प्रेस करोगे, बटन का प्रेस का जो मतलब प्रेस जब करोगे, जो वजन आपको ज़रूरत होता है ना, वो 50 ग्राम से भी, 50 G से भी कम है। मतलब इतना इतना सॉफ्ट है ये। विंडोज़ एक्सपी, विंडोज़ 7, विंडोज़ 8, 10, मैक ओएस सब में चलेगा ये। इसका कोई इसमें इशू नहीं है। ये लाइट है इसमें, जैसे गेमिंग कीबोर्ड में जो लाइट फीचर है वो तो होता ही है, वो भी है इसमें, आप लोग देख सकते हो। ये करंट ईयर है, मैन्युफैक्चर जो हुआ है, इसका जो एमआरपी है वो 2199 रुपीस लिखा हुआ है। लेकिन ये इतने में नहीं मिला मुझे, बहुत कम में मिला है। मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, बोल भी रहा हूँ कितने में आया है, आप लोग जान पाओगे। देख लो पूरा वीडियो लास्ट तक, आपको मज़ा आएगा। रहा जो कीबोर्ड मैं आपको दिखाया, ये देखो पूरा पैकेजिंग ऐसा आया है हम लोगों का। पैकेजिंग बहुत मस्त है। ये देखो, इधर पूरा फीचर वीचर लिखा हुआ है, क्या क्या है, पीछे सब कुछ लिखा हुआ है। आप लोग वीडियो को पॉज करके आप लोग पढ़ सकते हो क्या लिखा हुआ है, अगर आप लोगों को पढ़ना है तो, जानना है तो। ये वाला पैकेजिंग में आया था। ये फ्लिपकार्ट का और एक पैकेट था, लेकिन हम लोग उसे फेंक दिए, बिकॉज वो ज़रूरत नहीं है। ये मेन पैकेट है, तो इसको थोड़ा ओपन कर लेते हैं। देखो इधर कीबोर्ड का पूरा डिज़ाइन बना हुआ है, और ये ब्लू कलर में आता है। इधर एचपी का ब्रांडिंग है, और इधर ब्रांड का जो स्टिकर होता है वो लगा हुआ है, ताकि इसको कोई मिसयूज़ ना हो या पूरा ना हो तो आपको पता चल जाए। इसको उठाते हैं पहले, चलो इसको ऐसे ओपन कर लेते हैं। ये रहा मेन कंपोनेंट, ये रहा हमारा एचपी का कीबोर्ड। और ये ऐसे ही इसका पैकेटिंग है। ये ऐसा सुंदर वो जो पैकेट है एचपी का ब्रांडिंग वाला, इसमें आया है। और इसको हम लोग देख लेते हैं और क्या क्या है। यूज़र मैनुअल और शायद वारंटी कार्ड, ये सब है, ज़रूरत नहीं है अभी। तो इसको कीबोर्ड को निकाल लेते हैं, और ये बॉक्स को भी रख देते हैं साइड में। ये रहा मेन कीबोर्ड। कीबोर्ड देखो दिखने में बहुत मस्त लग रहा है। और ये जो मैं जैसे बोला, इसका वायर जो है, इसका कनेक्टर है जो यूएसबी टाइप है, यूएसबी टाइप है, इसका मस्त है। इसका जो वायर क्वालिटी है ना, वो भी बहुत सॉफ्ट है, बहुत मस्त है। और ये कीबोर्ड है पूरा, देखो बहुत प्रेस करने में ना ज़्यादा दिक्कत नहीं हो रहा है। बहुत मतलब बहुत अच्छी तरह से प्रेस कर पा रहे हैं। इधर एचपी का लोगो दिया हुआ है, ब्रांडिंग, और ये सब हमारा नंबरिंग भी दिया हुआ है इधर। और ये मेन कीबोर्ड है। और इसके नीचे देखते हैं हम लोग, वो दिया हुआ है नहीं, हाँ दिया हुआ है इसको कीबोर्ड को चेक करने के लिए। देखो, सो हम लोग कीबोर्ड को एक बार कनेक्ट करेंगे। मेरे सिस्टम में अभी नहीं करूँगा, सिस्टम में नीचे जाके करना होगा, तो मैं लैपटॉप में करता हूँ। एक बार कनेक्ट देख लेते हैं कैसे है। यूएसबी टाइप है, इसलिए लैपटॉप में कनेक्ट हो रहा है। चलो इसको लैपटॉप में कनेक्ट कर लिए, अभी ऑन करते हैं। देखो ऑन हो गया। मैं अगर मैं अगर लाइट ऑफ करूँगा मेरा, तो आप देख पाओगे। देखो कितना मस्त लग रहा है ये। अभी जैसे मैं इसको प्रेस करूँगा तो हमारा कंप्यूटर भी काम होगा। ये देखो, ये आ गया, पासवर्ड देने बोल रहा है। और ये रहा हमारा कीबोर्ड। कीबोर्ड भी दिखने में बहुत मस्त लग रहा है भाई। कीबोर्ड यूज़ करके भी बहुत मज़ा आ रहा है। एक बार हम लोग कीबोर्ड को पासवर्ड डाल देते फटाफट। पासवर्ड डाल दिए, ये हमारा कंप्यूटर भी ओपन हो गया। देखो लैपटॉप, ये रहा कीबोर्ड। कीबोर्ड साइड से भी देखोगे ना तो बहुत अच्छा लग रहा है। देखो ये गेमिंग कीबोर्ड है, इसलिए इसका नंबरिंग, इसका जो स्क्रॉल लॉक, कैप्स लॉक, सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा है।
मतलब ये दिखने में इतना इतना अच्छा लग रहा है अंधेरे में भी। मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये कीबोर्ड। इसका क्वालिटी भी बहुत मस्त है। इसका वेट लगभग पकड़ लो 400 500 ग्राम होगा इसका वेट। बहुत मस्त है। इसका अगर ओवरलुक देखोगे आप, वो भी बहुत अच्छा है। कीबोर्ड दिखने में सच में बहुत अच्छा लग रहा है। ये कीबोर्ड का बटन जो है, वो नंबरिंग है, वो सब कुछ बहुत अच्छा आ रहा है। और कीबोर्ड का साइज भी बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा ही है। ये मस्त आ रहा है, हमें तो बहुत अच्छा लगा कीबोर्ड की ये कीबोर्ड। और इसका पीछे भी देख लो आप, पीछे सब ब्रांडिंग, ये इसका नंबर वंबर सब दिया हुआ है। और ये सबसे ज़्यादा अच्छा है, ये 3 साल का वारंटी के साथ आता है। तो अगर ये कीबोर्ड में आपको कुछ भी इशू होगा, ये 3 साल का वारंटी आपको मिल जाएगा। ब्रांड ऑथोराइज वारंटी है 3 साल। इसमें आप कुछ भी प्रेस करो ना, बहुत अच्छा होता है। मैं एक बार आपको वर्ड ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देखो, MS वर्ड ओपन हो गया। हम लोग कीबोर्ड में टाइप करेंगे अभी। कीबोर्ड में कुछ भी टाइप करेंगे ना तो आ जाएगा, देखो। देखो, कुछ भी टाइप कर रहे कीबोर्ड में वो सब आ रहा है। मतलब कीबोर्ड में बहुत मस्त है। कीबोर्ड धीरे से देखो, देखो धीरे प्रेस कर रहा हूँ फिर भी ये काम हो रहा है। कोई साउंड नहीं है देखो कीबोर्ड में। मैं धीरे प्रेस कर रहा हूँ कीबोर्ड को, उतना ज़्यादा ज़ोर से प्रेस करने का ज़रूरत नहीं हो रहा है। और ये गेमिंग के लिए सच में मस्त है। आप लोग अगर गेमिंग करोगे इसके ऊपर ना, ये अच्छा है। और HP भरोसेमंद ब्रांड है, तो ये अच्छा सर्विस देगा आप लोगों को। कीबोर्ड का जो वायर है उसका लेंथ भी बहुत अच्छा है। कीबोर्ड का अगर वायर दिखाऊं मैं आप लोगों को, ये देखो, अच्छा पैकेजिंग भी है। ये मेरे टेबल से नीचे कंप्यूटर तक चला जाएगा। ये देखो इसका वायरिंग लगभग 4 फीट के आसपास है इसका साइज, उससे ज़्यादा होगा क्योंकि ये मेरा टेबल है वो 4 फीट का है। ये वायर 4 फीट के आसपास होगा। तो ये ऑल ओवर देखा जाए तो ये पैसा वसूल है और ये बहुत अच्छा सर्विस दे रहा है। तो इसका अनबॉक्सिंग देख चुके हो, तो अगर वीडियो अच्छा लगा, इसका अनबॉक्सिंग अच्छा लगा, ये चीज़ कैसा लगा आप लोगों को, और आप लोग खरीदना भी चाहते हो, लिंक मैं दे दूंगा, लिंक से जाके इसको खरीद सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा, वीडियो को शेयर करो, लाइक करो, कमेंट्स करो। और आप लोगों का सपोर्ट बहुत ज़रूरत है, तो थोड़ा सपोर्ट कर दो भाई, लाइक एंड शेयर कर दो। एंड जो मेरा मॉनिटर वाला वीडियो देखना चाहते हो, वो जल्दी से जाके आई बटन में चेक करो या लास्ट एंड बटन में क्लिक करो, आ जाएगा। और अगर मेरा जो पीसी बिल्ड वाला वीडियो है वो भी आपको मिल जाएगा, चेक कर सकते हो, वीडियो बहुत अच्छा हुआ है। और अगर आप लोग जानना चाहते हो गेम कैसे खेलोगे कंप्यूटर में, मोबाइल वाला गेम कंप्यूटर में कैसे खेलोगे विदाउट इमोलीटर, वो भी हम लोग वीडियो बना चुके हैं, वो भी चेक कर सकते हो। बहुत अच्छा वीडियो है, बहुत अच्छा फीचर है। चलो बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।